क्या आप जानते हैं हम अपना भोजन पौधों से लेते हैं, लेकिन पौधा अपना भोजन कहाँ से लेते हैं? सो हेलो गाइस, आज हम आपको प्रकाश संश्लेषण के बारे में बताने जा रहे हैं। photosynthesis is a process by which green plants they make their own food. प्रकाश संश्लेषण एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। It takes place in the leaves of the plant in the presence of पेड़ sunlight. पौधों के पत्तियों में सूर्य की उपस्थिति में होती है। Plants need for photosynthesis four things: sunlight, इस प्रकाश संश्लेषण के लिए 4 चीजें बहुत आवश्यक हैं। sunlight, हरित लवक, carbon dioxide, कार्बन डाइऑक्साइड, water, pigment called chlorophyll traps sunlight. क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करती है। Roots absorb water from the soil. मिट्टी Using sunlight energy, the plants convert carbon dioxide and water into glucose.